मेरा नाम फैसल असगर है तो मैं पुछोकिया रहने वाला। इतने सैलाब आया थी तो बड़ी तबाही लथी सैलाब की वजह तो। हमारे यहाँ पे सैलाब की वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियाँ फैल चुकी थी। ट्रांसपेरेंट और PPAF ने यहाँ पे आके फ्री कैंप्स का इनेकाद किया है और हमें यहाँ पे जो है फ्री दवाइयाँ दी गई हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आना सरफराज है। मैं ट्रांसपेरेंट हैंड की तरफ से यहाँ पे फ्री मेडिकल कैंप करने के लिए आए हैं हम लोग। यहाँ मैंने अभी तक जो ज़्यादा बीमारी देखी है वो मैदे के अमराज देखे हैं या यहाँ पे खारिश देखी है। मैदे का मर्ज इस वजह से होता है जब हम लोग थोड़ा सा मिर्च मसाला ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। जो खारिश का मसला है वो गंदे पानी की वजह से भी हो सकता है। आप लोगों की जो सफाई सुथराई कम होगी उसकी वजह से भी हो सकता है। अपने बिस्तरों को भी आपने हवा लगवानी है, बेडशीट को रोज़ाना गुसल करना है। ये परहेज़ करेंगे तो बाकी लोगों को ये खारिश जैसा मर्ज ख़त्म होगा।